अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम चिकन करी बनाएंगे। इसके लिए हमें चाहिए आधा कटा हुआ प्याज, आधा कटा हुआ टमाटर और थोड़ा कोरिएंडर लीव्स और एक नारियल पिसा हुआ और गरम मसाला और दालचीनी पाउडर और हल्दी, रेड चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर, मटन मसाला, नमक और जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब हम आधा किलो चिकन लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा साल्ट डाल के उसे हम बॉईल करेंगे। चिकन को अच्छी तरह से गलाना पड़ेगा। अच्छे से गला लें चिकन को। हमारा बॉईल किया हुआ चिकन अब रेडी हो गया है। अब हम एक वेसल में 50 ml ऑयल लेंगे। अब हम उसमें ऑनियन डालेंगे। अब हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे। इसे थोड़ा देर पकाएं और अब हम इसमें कटा हुआ टोमेटो डालेंगे। अब हम इसमें कोरिएंडर लीव्स डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर, मटन मसाला, दालचीनी पाउडर, और नमक स्वादानुसार और गरम मसाला। अब हम इसमें चिकन ऐड करेंगे और इसे थोड़ी देर तक पकाएंगे। अब हम इसमें पिसा हुआ कोकोनट डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसके बाद इसे अच्छी तरह से मिला के इसे हम कुक करेंगे। हमारा चिकन करी अब रेडी हो चुका है। आपको ये रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।